हेलो दगड़ियों, गुड मॉर्निंग, पहला नमस्कार। कच्छ आप लोग आशा कर मी सब लोग कुशल मंगल होला। आप लोग चमचा मेरे चैनल पहाड़ी मोम देवभूमि उत्तराखंड मेरे ब्लॉग में आप लोगों को स्वागत छू। तो दगड़ियों देखो, आज मौसम का कुछ ऐसा हाल है और हमारे घर पे आई है आज। यहाँ शिव मंदिर में एक माई रहती है और वो आए हैं हमारे घर पे। तो आप लोगों को कुछ जानकारी देंगे। मतलब हमारे घरों में मतलब ऐसी औषधियाँ मिलती है जिससे हम वंचित रहते हैं और हम उस चीज़ की जानकारी हमारे पास नहीं होती। हम इंग्लिश दवाई खरीदते हैं। इंग्लिश दवाई से क्या होता है, जल्दी ठीक भी हो जाते हैं हम लोग, लेकिन वो हमें हमारे शरीर में बहुत नुकसान भी करती है। और इसलिए हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा आयुर्वेदिक दवाई जो हम घर पे बना सकते हैं, इसी चीज़ों का उपयोग करना चाहिए। तो आप आज जानिए कि मायदे आप एक नुस्खा बताएंगी और उसको घर पे हम कैसे बना सकते हैं। वो हमारे घर पे ही मिल जाता है हमको। अगर शहद ना भी मिले तो कहीं से खरीद के गांव में से प्राप्त हो जाता है और नहीं तो मार्केट में तो मिल ही जाता है। मार्केट में उतना शुद्ध नहीं मिलता है जितना गांव में होता है। मतलब गांव में पता करना पड़ता है, थोड़ा कष्ट होता है, लेकिन मिल जाता है। अभी थोड़ा बहुत ऐसी चीज़ें गांव में मिलती ही है अभी। कहीं कहीं तो नहीं मिलती है, कहीं कहीं पर मिलती है अभी ऐसी चीज़ें। तो जानिए हम आईदी कुछ नुस्खे बताएंगी। पोखरी हाँ 3000 झाडा बे बाबा रे। कोणत्या जाणू झाडामा बलसमा बलसु बलसमा बलसु बलसमा बलसु बलसमा बलसु हाँ हाँ 3000 बे जान पछि अम्माजी जम्मा रिता पाल गया 18-19 कंडरी एक साल बेचे भी मो आपत्ति को आए यो किसने वालू हो गया रे कि कुनान त कुना यो मो का पोला गाडूं बोल मो का पोला गाडूं उमा राखदूं बोल बाल्टीमा मग बोला गाडो बाल्टीमा राखदूं पु यो उ गर्दूं बोल मशीन लगावरी पोला खोला फाइनान बोल सामान्य रोग दाम बोल ओहो देखाम न उनीहरू खबेर म भयो चुरासी उता भ्याम्ने छापो गर्दा उ हाली ओभर कन्डरमा 3 दिनमा आज कन्डर भरि न ओ उदुनमा हुने भएन वे का वो बिजनेस भयो मुलाले दिनु डब्बामा मुले मेथी भुट्या मेथ खरे ल्यायो मेथ भुट्या पिस्या एक खालो म घुणुन ल्यो न आज हास बंद हो गए परार हम पोर हम पुजाई रहते इतने इतने गेला बनाया इतना डब्बा मार रखे एक एक गड़े दिन को खाने भाई क्यों उन माई वेली द मेसला गरम बा मोला गरम बा मने वो हास बंद होई हास मु अच्छा हो लाग जाबे नो ठिकानन खगारन के ना बंद होई अच्छा तो वो साहब है जन होल ना वेली मेरे गुड गुड बढ़िया पजाला पटेला तुमला उठते थे यार गुद बुढ़े वाला गुदा गुद मेथी गुद और शायद गुदा कॉलेज तो पार दोनों भून के मिक्स करके उसके लड्डू जैसे बना के काटबल लेबर खलमा शेत खांसी सांस की बीमारी से राहत है। वो ठिजोर बिल्कुल हो गया दाना बाजार में बेचे बड़े 50 रुपए किलो कहाँ बनोने इनका 1000 रुपए थी मेथी तो शीतली ब मोलू कड़ो हुन्छ गुणबर हामीले आधा आधा काटी खायो हो माइजी आधा उतल थिरो हो यो गुणबर ए मुठी मुलाले दिस मूल बोयारे एक गुडु ना जानु ना जानु पुष्ट नहीं रहे बीजा ऊपर
हं? बीजा वर तयानी छो जब अगला काटी है तसले सक्ने बोया बे उल्ला फिबालिया तालबटा उ गळामा खणे हल्दो रे उमा बोया बोया खाली क्या बोया हुँगुने पर्छ पड्यो भुटान हल्बटा खने थियौँ होए